कभी आपने सोचा है कि हेलीकॉप्टर के उतरने वाली जगह पर हमेशा एच क्यों लिखा होता है? लोग मानते हैं कि यह सिर्फ हेलीकॉप्टर के लिए है, लेकिन इसके पीछे एक खास वजह है। हेलीकॉप्टर को उतारना बहुत जोखिम भरा काम होता है, इसलिए उसे ऐसी जगह उतरानी पड़ती है जो पूरी तरह साफ और समतल हो। यदि जमीन असमान हो तो हेलीकॉप्टर के पंख जमीन से टकरा सकते हैं और टूट सकते हैं। इसलिए जमीन या बिल्डिंग की छत पर कंक्रीट डालकर एक मजबूत प्लेटफॉर्म बनाया जाता है जिस पर एच लिखा रहता है, ताकि पायलट को सही दिशा का पता चल सके और वह सुरक्षित उतर सके।